अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है आसिफ और आप देख रहे हैं अपना ही चैनल टेक्निकल आसिफ। दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, इस रेड बटन को दबा दें और इसके साथ दिए गए बेल के आइकन को दबा दें। चलो दोस्तों शुरू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी हाँ दोस्तों, आपने सही पढ़ा। ईमो पर आप किसी तरह की भी रिंगटोन लगा सकते हैं। चलो दोस्तों शुरू करते हैं। आपने सबसे पहले ईमो को ओपन कर लेना है। ईमो को ओपन कर लेने के बाद आपको ये 3 डॉट्स दिख रहे हैं, यहाँ पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों आपने सेटिंग में चले जाना है। सेटिंग में जाने के बाद आपने दोस्तों नीचे चले जाना। नीचे नीचे ये कॉल सेटिंग दिख रहा है, इसके नीचे ये रिंगटोन, इसको ओपन करना है। इसके अलावा दोस्तों